मुंबई की लाइम लाइट वाली दुनिया में एक नहीं बलकि हजारों खूबसूरत और स्टाइलिश अभिनेत्रियां आए दिन अपना बर्डे सेलिब्रेट करती रहती हैं जिसमें ये मुंबई में रहकर अपने इंटर्टेनिंग बर्थडे की खुशियां मना कर अपने आ जानकारी होगी तो आईए आपको बॉलिवुड जगत की छे खूबसूरत अभिनेत्रियों के रियल बर्थ प्लेस के बारे में एक एक करके बताते हैं जहां पर इन्होंने पहली बार अपनी आखे खोली थी नमबर एक पर है अश्विनी भावे बॉलिवुड और मराठी सिनमा जगत में अपना नाम उचा कर चुकी अभिनेत्री अश्विनी भावे भले ही आज महराश्ट्र में रहकर अपना गुजर बसर कर रही हो लेकिन क्या आप इनके बर्थ प्लेस के बारे में जानते हैं हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये असली और पक्की मराठन मुलगी हैं जिन्होंने 7 मई 1972 को मुंबई महराश्ट्र में ही जन्म लिया था इसलिए इनकी जन्म भूमी और कर्म भूमी मुंबई ही है नमबर दो पर हैं ममता कुलकड़नी 20 अप्रेल 1972 को मुंबई में जन्म लेने वाली खूबसूरत अभिनेत्री ममता कुलकड़नी आज भले ही अपने जन्म भूमी को छोड़ कर कैनिया में जाकर बस गई हैं मगर आज भी इनका बर्थ प्लेस इंडिया ही है और वो भी जहां पर इन्होंने पहली बार अपनी आखे खोली थी नमबर तीन पर है रीना रॉय अस्ती के दशक में नॉन स्टॉप फिल्मों में नजर आने वाली बला की खूबसूरत अभिनेत्री रीना रॉय ने 7 जन्वरी 1957 को एक फिल्मी बैग्राउंड परिवार में जन्म लिया 44 साल की अभिनेत्री आईशा जुलका को हम कश्मीर की कली कहें तो ये कहना गलत नहीं होगा क्यूंकि आईशा जुलका का बर्थ प्लेस कश्मीर ही है जी हां ये कश्मीर की खूबसूरत वादियों में पैदा हुई पली बढ़ी है मगर इन्होंने अपना एक्टिंग करियर बनाने के लिए मुंबई की तरफ रुख कर लिया था और ये आज भी मुंबई में ही सिटल है नंबर पांच पर है तब्बू 54 साल की उम्र को पार कर चुकी 90 के दशक की खूबसूरत अभिनेतरी तब्बू ने मुंबई में जन्म नहीं लिया बलकि इनका जन्म 4 नवंबर 1970 को हैदराबाद में एक मुसलिम परिवार में हुआ था जिसके चलते ही इनकी जन्म भूमी रही है है हैदराबाद और इनकी क पालुक नहीं रखती जीहां अमीशा पटेल गुजराती फैमली से बिलॉंग करती है पर इन्होंने गुजरात में नहीं बलकि मुंबई में ही ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल ट्रस्ट मुंबई में जन्म लिया था जहां पर इनकी धड़कन ने पहली बार धड़कना आप अपना जवाब हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें